प्रिय श्रोताओं, आज हिंदी रचना की बारी है। इस रचना को मैं मेरी पुस्तक एहसासों के अवशेष से आपको सुनाने जा रहा हूँ। सुनिए, ये कविता है। ये गांव के जीवन, गांव के दृश्य पे है। यथासंभव गांव के, गढ़वाली गांव के सभी बिंब मैंने उकेरने का प्रयास किया है। कविता तो काफ़ी लंबी है, लेकिन कुछ बिंब आपको सुना देता हूँ। सुने। इसका शीर्षक है मेरा गांव, और मेरी पुस्तक एहसासों के अवशेष से इसे मैं सुना रहा हूँ। एक पहाड़ी मौजा, मौजा यानी गांव, एक पहाड़ी मौजा, जंगल झरने और ढलान, एक पहाड़ी मौजा, जंगल झरने और ढलान, पथरीली धरती पर बसी, चौदिशी पर्वत शिखर उठान, चौदिशी पर्वत शिखर उठान। गीली मिट्टी, छोटे पत्थर, चिनकर सारे बने मकान, कुछ में 2 कमरे हैं, कुछ में खुली तिवारी और दालान। नीचे पशुधन, घास, लकड़ियां और उपेक्षित कुछ सामान, रहन सहन और खाना पीना, ऊपर रहता है ये विधान। गांव के ऊपर नीचे ढलवां, सीढ़ी जैसे खेत कतार, श्रम से अन्न उपजता, इनमें भरते रहते काष्ठ कुठार। गाय भैंस और बैल पालते, कहीं भोटिया झबरा स्वान, घर भर की रखवाली करता, क्या मजाल आए अनजान। बरसातों में झड़ी 7 दिन, सावन भादों की वो रात, और सियारों के रोने की भुतहा भय की बिछी बिसात, और सियारों के रोने की भुतहा भय की बिछी बिसात। पूस माघ की बिकट ठंड, पाला पड़ता सर्द हवा, तन पर कपड़े कम पड़ जाते, ठिठुरन होती उसे सहा, तन पर कपड़े कम पड़ जाते, ठिठुरन होती उसे सहा। गहरी घाटी में गंगा का अविरल बहता शीतल जल, तट पर स्थित एक शिवालय, खगवृंदों की चहल पहल, तट पर स्थित एक शिवालय, खगवृंदों की चहल पहल। चरवाहे की बंसी गूंजी घाटी में मनमोहक नाद, हिसर करौंदा मेलू कापल, जंगल के फल उनका स्वाद, हिसर करौंदा मेलू कापल, जंगल के फल उनका स्वाद। प्यासे बंजर नीर नदी का पीने अक्सर आते हैं, उदबिलाव और बगुले निर्बल मीनों को खा जाते हैं। झाड़ी झुरमुट दीर्घ वृक्ष और लता कुंज से धनी धरा, झाड़ी झुरमुट दीर्घ वृक्ष और लता कुंज से धनी धरा, भांति भांति के बनचर नवचर जंगल रहता हरा भरा। आवश्यक से वंचित सारे, अच्छा भोजन वस्त्र न थे, लड़े नियत से या क्रूर भाग्य से, ऐसे कोई शस्त्र न थे। निर्धनता की क्रूर पकड़ और संघर्षों का अथक प्रयास, सुख साधन से वंचित जनपद कभी न छोड़ी जीवन आस, सुख साधन से वंचित जनपद कभी न छोड़ी जीवन आस। जो कोई भी पढ़ लिख जाता तो वो पलायन को मजबूर, दिल्ली जाकर बसता जहाँ से गांव रह गया कोसों दूर, दिल्ली जाकर बसता जहाँ से गांव रह गया कोसों दूर। भूखा बाग दहाड़े देता ऐन घरों के एकदम पास, बाहर कोई पशु मिल जाए तो पूरी हो उसकी आस। पलतिरा दादी को बस्ती से उठा ले गया एक दिन बाग, पलतिरा दादी, उस दादी को पलतिरा दादी कहते थे हम। पलतिरा दादी को बस्ती से उठा ले गया एक दिन बाग, शाह रात थी चिल्लाहट से हुई गांव में भागम भाग। इन दृश्यों से दूर हुआ पर मोह न छूटा, रह गई याद, किस कवि में है प्रतिभा कर दे इन बिंबों का कुछ अनुवाद। यह परिवेश मिला बचपन को, इसमें ही मैं पला बड़ा, जो अनुभूति हुई
घटितों से संस्कारों का बीज पड़ा। जो अनुभूति हुई घटितों से संस्कारों का बीज पड़ा। मन की मत ने कई मर्तबा बाध्य किया, फिर लौटो गांव। यहाँ प्रदूषण वहाँ वो निर्मल अमराई की शीतल छाँव। यहाँ प्रदूषण वहाँ वो निर्मल अमराई की शीतल छाँव। अब अंतिम छंद है। मगर पेट बैरी ने मेरी मति का यूं उपहास किया। मगर पेट बैरी ने मेरी मति का यूं उपहास किया। मन के लड्डू खाए तुमने मुझको कैसे भुला दिया। मन के लड्डू खाए तुमने मुझको कैसे भुला दिया। धन्यवाद। चैनल सब्सक्राइब करने की याद रखना।